हेलो भाई, और बताइए क्या हाल चाल है। मैं आपका साहिल भाई। हम ये कहना चाहते हैं, हमारे मई खड़गपुर में 24 घंटे से लगातार बारिश हो रही है। बारिश बंद होने का नाम ही नहीं ले रही है। अगर आपके भी उधर पे ऐसा मौसम है तो ज़रूर हमारे वीडियो पे कमेंट करिए। ये वीडियो आपको दोपहर तक मिल जाएगी। ठीक।